चैनल। तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप लोग कैसे रेलवे टिकट PNR स्टेटस चेक कर सकते हो। दोस्तों, होता क्या है कि जब हमें टिकट कंफर्म नहीं होती है तो इस पोजीशन में हम लोग को PNR नंबर से हम चेक कर सकते हैं कि हमारी टिकट कंफर्म हुई कि नहीं हुई है। तो लेट्स स्टार्ट द वीडियो। मैं एक्सीबो ट्रेन मैंने ये ऐप डाउनलोड की हुई है। अब इसको क्लिक करो और इसके ओपन होने दो। आप दोस्तों देख सकते हो कि इसमें PNR नंबर PNR स्टेटस लिखा हुआ है। इसको क्लिक कीजिए। अब यहाँ पे मैं ओ 6194866672 ऐड। तो ये PNR नंबर का स्टेटस आ चुका है मेरे पास। पैसेंजर है, वेटिंग लिस्ट आपके सामने है। अभी ये वेटिंग लिस्ट में ही है, अभी टिकट कंफर्म नहीं हुई है। तो डिटेल दे रहा है। 505 रुपये की टिकट है। ये 3:03 पे जाएगी ट्रेन है, लुधियाना से डेहरी ऑन सोन से है। दोस्तों, इस तरह हम अपने PNR नंबर स्टेटस चेक कर सकते हैं। स्लीपर क्लास की टिकट कटाई हुई है। तो इसी के साथ मैं वीडियो अपनी इनकम्प्लीट होती है। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो। अगर दोस्तों मेरी वीडियो पसंद आई तो जरूर लाइक और शेयर कीजिए।